हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आरवी। तो आज मैं लेके आऊँ JBL का टच स्क्रीन। अरे नहीं यार, J3L है, JBL नहीं है। धोखा खा गया, अब मैं भी धोखा खा गया था। तो ये J3L का प्रोडक्ट है, चाइनीज़ कंपनी है। तो आज मैं इसका रिव्यू दूंगा, अनबॉक्सिंग करूंगा, साथ में इसका पूरा रिव्यू दूंगा कैसा परफॉर्म करता है, ये कैसा टच कैसा है। बाकी इसके बॉक्स में 4 वोल्ट 2 ड्यूल वोल्ट ट्रू HD कलर है, अल्ट्रा HD है, FM है, कैपेसिटी टच है और स्टीयरिंग कंट्रोल भी है। इसके अंदर वायरिंग अलग से, लेकिन आपको अलग से लगवानी पड़ेगी वायरिंग, उसका खर्चा अलग आता है। 500-600 रुपये वायरिंग आती है उसकी। 7 इंच का टच स्क्रीन है। 32 GB तक कार्ड इसका सपोर्ट करेगा। USB लगेगी, ब्लूटूथ सपोर्ट है, DSP ऑडियो कंट्रोल है, ट्रबल बास वगैरह के लिए। प्रीसेट स्टेशन है, कैपेटिबिलिटी है, ऑटो मेमोरी स्टोर है वगैरह वगैरह। आप पोज करके पढ़ सकते हो उसको। और बाकी अब इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं इसके बॉक्स में आपको क्या क्या मिलेगा। बॉक्स में इसको आपको जैक मिलेंगे। सबसे पहले तो आपको स्टार्टिंग में ये इसके जैक्स हैं जो इसको फिट करने के लिए काम आते हैं, लगाने के लिए आपके उसमें। बाद में आपको वारंटी कार्ड है साथ में, और रिमोट है, और 2 कपलर भी साथ में हैं जो अलग अलग दे रखे हैं। स्पीकर्स के अलग हैं और पावर हमारे आउटपुट्स के अलग दे रखे हैं। बाकी देखते हैं और क्या है इसके अंदर। आपको ये रिमोट मिलेगा और जैसे मैंने बताया आपको 2 कपलर मिले। सो दोस्तों, ये इसका लुक है, आउटलुक है इसका पूरा। कैपेसिटी टच है, मतलब कि बटन्स वगैरह नहीं दे रखे, आपके उंगली टच से ही ये वॉल्यूम ऊपर नीचे होगा। साथ में आपको मेमोरी कार्ड स्लॉट आगे ही दे रखा है और 2 USB पोर्ट मिलेंगे इसके अंदर, एक फ्रंट में और एक बैक में। ये इसके पावर आउटपुट्स हैं, इनपुट्स हैं। एम्पलीफायर से आप इसको चला सकते हो, एम्पलीफायर एक्सटर्नल लगा सकते हो। साथ में वीडियो आउटपुट्स वगैरह दे रखे हैं, 2 जैक्स हैं, रेडियो है, एंटीना वगैरह का स्लॉट दे रखा है। बाकी इसकी ये कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है कि कौन सी तार कैसे लगेगी, सारी रेड रेयर स्पीकर, ये सारा कॉन्फ़िगरेशन इसको आप पॉज करके आराम से पढ़ सकते हो। उसके अंदर क्या क्या कैसे लगाना है, और इजी है लगाने में। थोड़ा छोटा है, बढ़िया है सॉरी, मेरे गला थोड़ा छोटा है, बढ़िया है। अब इसको हमें चला के देखते हैं, टच करते हैं। J3L का लोगो सामने फ्रंट में आपके आएगा। बाकी इंटरफेस बहुत बढ़िया लुक दे रहा है, ब्राइट है, रेजोल्यूशन बहुत बढ़िया है इसका जिस हिसाब से मेरे को अभी दिख रहा है। बाकी हम टच की भी बात देखेंगे, टच कैसा रिस्पॉन्स देता है, टच कितना बढ़िया है कितना नहीं है। टच अच्छा है, एक फिंगर पे ही आपको टच अच्छा मिल रहा है। इसके अंदर आपको कार्ड, USB, रेडियो, BT, AV इन और फ़ोन लिंक मिलेगा आपको, जो आजकल हर चाइनीज़ कंपनी आपको दे रही है। मतलब कि आपका फ़ोन स्क्रीन मिररिंग हो जाएगा और सीधा स्क्रीन पे पहुंच जाएगा। फिर आपको फ़ोन को टच करने की ज़रूरत नहीं है, आपका पूरा फ़ोन इसी से कनेक्ट होगा। वो मैं आपको पूरा बताऊंगा जैसे जैसे आप आगे वीडियो देखोगे। तो अब तक मेरा चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके आगे लगे बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ आपको मिलती रहे। तो अब हम मिरर लिंक करते हैं। मिरर लिंक के लिए आपको ऑटो लिंक का एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा इस सेट के लिए, J3L के लिए। तो आपका फ़ोन सारा स्क्रीन पे आ जाएगा। जैसे मैं अभी डाउनलोड करता हूँ, दिखाता हूँ। ये मैंने ऑटो लिंक का डाउनलोड कर रहा हूँ मैं, थोड़ा टाइम लगेगा ओपन। और ये बैक तो ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पे फ़ोन लिंक पे, फिर आपका फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा और आपको ऐप पे जाके बस ओके करना है और स्टार्ट नाउ करना है। ये मैंने स्टार्ट नाउ कर दिया तो सीधा फ़ोन आपका इस पे आ जाएगा। फिर सीधा आपको फ़ोन को टच करने की जरूरत नहीं, बस आपको स्क्रीन पे टच करना है। फ़ोन की सारी फाइल्स वगैरह आप यहीं से ही ऑपरेट कर सकते हो। मैं कोई गाना चलाता हूँ, यूट्यूब वगैरह चलाता हूँ। आप इसकी वीडियो क्वालिटी की बात करेंगे, टच बहुत बढ़िया है, एकदम ही रिस्पॉन्स दे रहा है टच करते ही। बाकी कोई गाना वीडियोज़ वगैरह देखते हैं, इसके अंदर वीडियो क्वालिटी कैसी है। वीडियो क्वालिटी बहुत A1 क्लास की है, बहुत बढ़िया रेजोल्यूशन है, आँखों पे एकदम बहुत बढ़िया फील हो रहा है कि हाँ कोई HD क्वालिटी हम देख रहे हैं। आप देख सकते हो। तो ये था इसका स्क्रीन का रेजोल्यूशन जो वाकई में बहुत ही अच्छा है इतने सस्ते दाम में। रेट को मैं आखिरी में आपको डिस्क्लोज़ करूँगा कि रेट इसका कितने का है, कितने का पड़ा मेरे को। फ़िलहाल अब इसकी सेटिंग्स की बात करते हैं। सेटिंग में जाके देखते हैं एरिया, यूरोप, अपनी इंडिया आप सेलेक्ट कर सकते हो एरिया में। रेयर कैमरा, फ्रंट कैमरा वगैरह 2 कैमरे आपको लग सकते हैं। हेडलैम्प डिटेक्शन है, ब्रेक डिटेक्शन है, सबवूफर ऑप्शन है और आपको बीप मिलेगा। सबवूफर ऑप्शन दे रखा है इसके अंदर, इसका मतलब कि आप सबवूफर को आप अपने यहीं से कंट्रोल कर सकते हो। बाकी इसके रेजोल्यूशन वगैरह दे रखा है, टाइप स्टैंडर्ड एडजस्टमेंट, ये इक्वलाइज़र है इसका।
आप अपने मूड के हिसाब से आपको क्या बेस ज़्यादा चाहिए, बीट ज़्यादा चाहिए, ट्विटर ज़्यादा चाहिए, आप सेट कर सकते हो उसके इसी के अंदर। बाकी फील्ड दे रखा है इसके अंदर, लाउडनेस दे रखा है। फील्ड में आप उसका बैलेंस और फेडर सेलेक्ट कर सकते हो, प्लस मैनुअल आप सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको कितना बैलेंस और कितना कहाँ से कौन सा स्पीकर की आवाज़ सुननी है, आप उससे यहीं से ही कंट्रोल कर सकते हो। रेशो है इसके अंदर, वाइड स्क्रीन हो गया आपको 3:4 सॉरी 4:3 वगैरह जो आते हैं स्टैंडर्ड। डिस्प्ले मोड है, डिस्प्ले फ्रंट है, फॉर्मेट है सॉरी। क्लॉक को आप 12 आवर्स या 24 आवर्स के हिसाब से आप सेट कर सकते हो। डेट टाइम कैलेंडर वगैरह सेट कर सकते हो इसके अंदर अपना पूरा। बाकी इसके अंदर बैक लाइट एडजस्टमेंट, कलर लाइट और ऑटो साइकिल टाइम है इसके अंदर। स्टीयरिंग व्हील है इसके अंदर, मतलब कि आप जो आपका स्टीयरिंग माउंट जो रिमोट्स वगैरह होते हैं उससे आप कंट्रोल कर सकते हो इसी को। पासवर्ड वगैरह लगा सकते हो, और पासवर्ड का नहीं है, रीसेट के लिए पासवर्ड है सॉरी। और ये वर्ज़न की पूरी डिटेल है इसकी कि मॉडल नंबर कौन सा है, कौन सा अपग्रेड है, ये सारा सब कुछ इस सेट में आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये था इसका पूरा रिव्यू। टच बहुत बढ़िया, रिजोल्यूशन बहुत अच्छे, प्लस साउंड भी अच्छा है इसका। मैंने 2 स्पीकर चलाए थे इसके अंदर, साउंड बढ़िया अच्छा आ रहा था। बाकी अब बात करते हैं हम इसके रेट की। रेट में आपको 4,999 रुपये का आपको पड़ेगा, जो ऑल ओवर इंडिया में अगर आपको कहीं पे भी चाहिए तो हम शिपिंग चार्ज नहीं लेंगे। 4,999 का आपको आपके घर तक पहुंचाएंगे। 2 या 3 दिन के अंदर आपको होम डिलीवरी मिल जाएगी। अगर कुछ भी ख़राबी निकलेगी तो आपको नया बदल के दिया जाएगा। तो जिसने भी सेट को ऑर्डर करना है, मेरे व्हाट्सअप नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो मेरे को व्हाट्सअप कर सकता है या कॉल कर सकता है, मेरे झिझक कॉल कर सकता है। तो दोस्तों ये था इसका पूरा रिव्यू। साउंड, टच, क्वालिटी, सारा वीडियो क्वालिटी सब बहुत अच्छा था इसका। तो दोस्तों अब तक मेरा चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है, फिर कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके आगे लगे बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ ऐसे आपको मिलती रहे। बाय बाय, डोंट ड्रिंक ड्राइव एंड सेफ ड्राइव।